यह है कैसोवेरी, दुनिया का सबसे खतरनाक पक्षी। इसका आकार बहुत बड़ा होता है और इसके पैरों में एक तेज धार वाला पंजा होता है जो तलवार की तरह काम करता है। अगर यह गुस्से में आ जाए तो सीधा छलांग लगाकर जोरदार किक मारता है और सिर्फ एक वार में पेट या गर्दन पर गंभीर चोट लग सकती है। कैसोवेरी जंगल में चुपचाप रहता है, लेकिन अगर इसे परेशान करो तो हमला तय है। इसीलिए इसे जिंदा डायनासोर भी कहा जाता है। अगर आपको लगा कि यह सच में खतरनाक है तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट में बताएं, क्या आप इसके सामने खड़े हो सकते हैं?